हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल फ्रॉम गुफानो टके। फ्रेंड्स, अपने पास ना अल्टो है, इसकी ये की है, इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है। अब जब हम इसको यहाँ पे ऐसे लगाएंगे तो इसको ना जो इमो लाइट है वो ब्लिंक करने लग जाती है। ये देखिए, कम से कम 5 से 10 बार इसको ऑन ऑफ करेंगे तब जाके ये इमो लाइट स्टे होगी। इसमें ये प्रॉब्लम है। दूसरी प्रॉब्लम ये है, इसकी चाबी यहाँ से क्या है, फ्री है। ये ऑन करने के बाद ये निकल जाती है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें दूसरी चाबी लगा के दूसरा ट्रांसपोंडर प्रोग्राम करते हैं। ये देखिए, अभी हम कम से कम 5 से 10 बार इसको कैसे करेंगे तब जाके स्टे होगी। तो इसमें ये इशू आ रहा है, ट्रांसपोंडर का भी इशू हो सकता है, की का भी इशू हो सकता है। तो एक तरीके से हम पूरा ही इसमें चेंज करेंगे। तो अभी हम क्या करते हैं, इसका डोर लॉक खोल के इसमें नंबर चेक करते हैं, नंबर दिया है नहीं दिया, नहीं तो इसकी बिटिंग से इसमें लगाएंगे। सो फ्रेंड्स, अभी हम इसकी की नई लाए हैं कटिंग करके। ये देखिए, ये ओल्ड की है, ये न्यू की है। तो अभी हम क्या करते हैं, इसमें ट्रांसपोंडर लगा हम लाए हैं डोर लॉक की हेल्प से। इसमें डोर लॉक में कोई कोड नहीं होता, तो ये हमने हाथ से ही कटवाई है एक किसी भाई से। तो अब इसमें हम ये ट्रांसपोंडर है, ट्रांसपोंडर लगा के अब हम इसको प्रोग्राम करते हैं दोनों को। चलिए हम प्रोग्रामिंग का इसका मेथड देखते हैं। ट्रांसपोंडर लग गया, की लग गई, ये ओल्ड की है। तो अब इसका मेथड देखिए, यहाँ पे हमने इंटरनेट कनेक्ट कर लिया है, इमो, देन मारुति, देन डबल क्लिक, लाइट ब्लिंक कर रही। देखिए, मैनुअल सिलेक्शन, इसमें हम जाएंगे मॉडल में, अल्टो है, ID 46, ब्लेड टाइप 1, टाइप 2 हम विदाउट पिन पे करके देखते हैं। देन स्टार्ट, देन रीड पिन कोड, रीड करते हैं। चलिए, पिन कोड 14341, ओके। देन ऑल की लॉस्ट पे जाएंगे, देन ओके, देन यस। तो हम यस, इंसर्ट की इग्निशन टर्न ऑन है, ओके ओके। देन प्रोग्राम सक्सेस, नेक्स्ट वन। अभी इसको हम निकाल देते हैं और हम ओल्ड वाली की जो है इसको भी ऑन करके प्रोग्राम कर देते हैं। नेक्स्ट वन प्रोग्राम, यस। नेक्स्ट की हमें प्रोग्राम करनी है, इसको इंसर्ट द की, देन स्विच ऑफ, यस ओके। इंसर्ट है कि प्रोग्राम सक्सेस, नेक्स्ट वन, इसको हम नो कर देंगे। देन ओवर, देन बैक। उसके बाद हम यहाँ से इसमें कनेक्टर निकाल देते हैं और यहाँ से की हम कर देते हैं ऑफ। अब हम दोनों चाबी से इग्निशन ऑन करके गाड़ी स्टार्ट करते हैं। तो हमारी, अब हम यहाँ से इग्निशन ऑन करेंगे, ये हमारी प्रोग्राम ये ब्लिंक करती है। ये की में प्रॉब्लम, ये हम ये वाली की में देखते हैं, इसमें जाके इग्निशन ऑन, ये ब्लिंक ना करनी चाहिए, ये ब्लिंक कर रही है, यानी कि अभी प्रॉब्लम है।